हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रिचा और आज मैं आ गई हूँ फिर से एक नई रेसिपी के साथ जो कि बहुत ही टेस्टी है। आज हम बनाने वाले हैं टमेटो चीला और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में बहुत ही ज़्यादा इजी है। तो चलिए शुरू करते हैं टमेटो चीला कैसे बनाते हैं। टमेटो चीला बनाने के लिए हमें चाहिए है, यहाँ पे मैंने 1 कटोरी चावल लिया है। ये नॉर्मल चावल है और इसमें मैंने 1 से 1.5 घंटे पहले भिगो के रखा था। ये देखिए ये भीग चुका है अच्छे से। इसके अलावा हम लेंगे आधी कटोरी पोहा। मैंने पतला पोहा लिया है, आप चाहें तो जिससे हम आलू पोहा बनाते हैं वो वाला पोहा भी ले सकते हैं जो मोटा होता है। ये आधा कटोरी है। यहाँ पे मैंने आधा कप बेसन लिया है और यहाँ पे मैंने 2 बड़े टमाटर लिए हैं, इसे मैंने काट लिया है इस तरीके से। बारीक कटा हुआ हरा धनिया लगेगा हमें, 1 इंच अदरक का, आधा चम्मच मैंने जीरा लिया है और यहाँ मैंने खड़ी लाल मिर्च ली है 3 से 4, आप चाहे तो हरी मिर्च भी ले सकते हैं। हल्दी लगेगी हमें 1/3 चम्मच, बहुत ही थोड़ी मात्रा में। नमक लगेगा स्वाद के अनुसार, आधा चम्मच इनो लगेगा। इसके अलावा मैं यहाँ ले रही हूँ पेरी पेरी या पेरी पेरी मसाला। ये मार्केट में इजीली मिल जाता है। अगर आपके पास ये उपलब्ध ना हो तो आप नॉर्मल चाट मसाले में थोड़ी सी लाल मिर्च मिलाकर उसका एक अच्छा सा पाउडर बना के उसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हमें लगेगा तेल, बहुत ही थोड़ी मात्रा में। तो ये हो गई हमारी सामग्री। चलिए शुरू करते हैं टमेटो चीला बनाना। तो सबसे पहले मैं मिक्सी का एक जार लूँगी और इसमें मैं डाल दूँगी ये भीगे हुए चावल। और यहाँ पे मैंने पोहे को भी गला लिया था, इसे अच्छे से मैंने धो के और 2 मिनट पहले ही इसमें पानी डाला था, तो ये अच्छे से गल चुके हैं। ये देखिए इसे मैं डाल लूँगी, आप चाहें तो मोटा पोहा भी ले सकते हैं। ये देखिए इसे भी हम डाल लेंगे इसमें और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी बेसन ताकि अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। और हरी मिर्च या लाल मिर्च जो भी आपको चाहिए, आपको जितना तीखा चाहिए उस हिसाब से डालें। मैं यहाँ 3 से 4 डाल रही हूँ। अदरक डाल दें। उसके बाद अब मैं इसे पीस लूँगी। ये देखिए इसे मैंने पीस लिया है और अभी मैंने इसमें पानी मिक्स नहीं किया था। अब इसके बाद मैं इसमें बची हुई सामग्री मिक्स करूँगी, जैसे टमाटर, हल्दी से कलर अच्छा आता है। और उसके बाद मैं यहाँ पे 1 कप पानी ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से मैं पीस लूँगी। ये देखिए इसे मैंने बिल्कुल बारीक पीस लिया है। अगर आपका ना पिसा हो तो आप इसे फिर से बारीक पीस लीजिए। इसे हमें बारीक पीसना है। ये देखिए ये बारीक पीस गया है। अब मैं इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लूँगी। ये देखिए अब इसमें मैं डालूँगी सामग्री। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ जीरा, हरी धनिया। इसके अलावा मैं इसमें डाल रही हूँ नमक स्वाद के अनुसार और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए ये बहुत ही गाढ़ा है अभी, तो इसमें मैं पानी मिक्स करूँगी। ये देखिए मैं यहाँ पे 2.5 कप पानी मिक्स कर रही हूँ। अभी मैंने 2 कप डाला है, इसको मैं मिक्स कर लूँगी। अभी भी मुझे ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैं आधा कप पानी और ऐड कर रही हूँ। ये देखिए ये इतना पतला है। अब इसके बाद मैं इसमें डालूँगी इनो और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसे मैं साइड में रख दूँगी। और तवा गरम करने रखेंगे हम। ये मैंने डोसा तवा लिया हुआ है और ये अच्छे से गर्म हो चुका है। ये देखिए अब मैं इसमें थोड़े से पानी के छींटे मारूंगी और इसे पोंछ लूँगी अच्छे से। इसमें अब थोड़ा सा तेल डालूंगी और इसे भी मैं अच्छे से फैला लूँगी। ये देखिए हर बार चीला बनाते टाइम ये प्रक्रिया ज़रूर करें। और इसके बाद अब मैं इसमें डालूँगी ये बैटर। ये देखिए इस तरीके से हम थोड़ा सा फैला के डालेंगे। जितना बड़ा करना चाहें उस हिसाब से डालें। ये देखिए इस तरीके से, देखिए कितना अच्छे इसमें जाले आए हैं। ये देखिए ये हो गया है। अब मैं इसमें आधी चम्मच तेल डालूँगी। ये देखिए ये अब 2 मिनट हो गए हैं, तो ये इस तरीके से हो गया है। और इसके बाद अब मैं इसे पलट लूँगी। ये देखिए यहाँ से कितना बढ़िया कलर आया है इसका। और आधा मिनट के बाद मैं फिर से इसे पलट लूँगी और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी पेरी पेरी पाउडर। इससे चीले का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपके पास ये ना हो तो चाट मसाले में थोड़ी सी लाल मिर्च डाल के उसे छिड़कें, उससे भी स्वाद अच्छा आएगा। और ये देखिए ये मैंने डाल दिया है इसमें। और उसके बाद अब ये हो गया है तो मैं इसे पलट लूँगी और इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी। ये देखिए दिखने में कितने बढ़िया दिख रहे हैं हमारे टमेटो चीले और ये खाने में भी उतने ही स्वादिष्ट हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें और अपने फीडबैक और कमेंट्स देना भी ना भूलें।